अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। आप लोगों की आफियत खैर ही मतलूब है। नाज़रीन, मैं आपका होस्ट समर गोंदल, फूड साइंटिस्ट एंड न्यूट्रिशनिस्ट। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है ना, ये हर इंसान के लिए बहुत अहम है। क्यों? क्योंकि हमने जिंदगी में कभी ना कभी ये चीज जरूर फेस की होगी। वो क्या है? हिचकियों का आना। इंग्लिश में हम इसे हिकअप्स कहते हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और मैं आपको पहले कुछ जर्नल रीजंस बताता हूँ जिनकी वजह से होती है, और फिर आपको इसका आसान सा एक ट्रीटमेंट बताऊंगा जिससे हम क्या कर सकते हैं कि हिचकियों को कंट्रोल कर सकते हैं और रोक सकते हैं। ऐसे सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि इसकी वजूहात क्या हैं। जो इसकी मेन एक वजह आती है, वो वजह ये आती है कि बहुत जल्दी जल्दी में और बहुत ज्यादा खा लेना। उससे क्या होता है कि हमें हिचकियां शुरू हो जाती हैं। फिर नाज़रीन, कुछ खाने ऐसे हैं जिनसे हमें हिचकियां हो जाती हैं। वो खाने कौन से हैं? जिनमें बहुत ज्यादा मसाला जात होते हैं, जैसे कोई दारचीनी है, समटाइम क्या होता है लौंग है, ब्लैक पेपर है, मिर्चें हैं, जो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही। थोड़ी मिकदार में कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम जब बहुत ज्यादा ले रहे होते हैं, बहुत ज्यादा स्पाइसी फूड खा रहे होते हैं, स्पेशली इंडियन कुजीन की जब चीजें हम खा रहे होते हैं, तो क्या होता है कि उससे भी हमें हिचकियां शुरू हो जाती हैं। इसके बाद में नाज़रीन जब आ जाता है कुछ ऐसी चीजें जिनके साथ हम एयर हवा को स्वेलो कर रहे हैं, हवा को निगल रहे हैं। वो क्या है? जैसे बबल गम है, उसे आप च्यू कर रहे हैं, उससे है। या आप स्मोकिंग कर रहे हैं, या इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट है, तो उससे क्या होता है कि समटाइम हमें उससे भी जो है हिचकियां होना शुरू हो जाती हैं। फिर नाज़रीन कुछ इमोशनल चीजें आ जाती हैं, जैसे आप डर जाते हैं, आप बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, आप घबरा जाते हैं, या आपने कोई इम्तिहान दिया है, कोई फेल होने की टेंशन है, कोई घर वाला कोई बीमार है उसकी टेंशन है, तो सम टाइम क्या होता है कि उससे भी हमें हिचकियां शुरू हो जाती हैं। नाज़रीन, इसके अलावा जो आखिरी एक वजह आ जाती है, इंपॉर्टेंट वजह आ जाती है, वो क्या है? वो ये है कि मौसम का अचानक तब्दील होना। मिसाल के तौर पे आप घर के अंदर थे या गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे, हीटर चल रहा था, अब बाहर निकले, शदीद ठंड है, तो सम टाइम उसमें भी क्या होता है कि आपको हिचकियां आना शुरू हो जाती हैं। नाज़रीन, इसके अलावा और भी बहुत सी वजूहत हैं। आपकी हार्ट की कंडीशन ठीक नहीं है, लेकिन मैं उनकी तरफ नहीं जा रहा। लेकिन जो जेनेरिक रीजंस थी वो मैंने आपसे डिस्कस किए कि ये वो वजूहत हैं जिनकी वजह से हमें हिचकियां आना शुरू हो जाती हैं। तो अब इसे कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। बहुत आसान है। आपने क्या करना है? आपने पहले क्या करना है कि अदरक का पानी निकाल लेना है। यानी कि आपने क्या करना है? अदरक को बिल्कुल निचोड़ लेना है। जो उससे पानी निकलेगा, उसमें आपने क्या करना है कि गुड़ मिक्स कर लेना है। और जो गुड़ मिक्स करने के बाद जो चने का दाना होता है, ठीक है, आपने चने के दाने के बराबर उसकी आपने क्या करनी है? गोलियां बना लेनी है, और वो गोलियां आपने अपने पास रख लेनी है खुश करके। तो जब कभी भी आपको हिचकी लगती है, तो आपने क्या करना है कि वो एक गोली आपने खा लेनी है। 1 से 2 गोलियां खाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो हिचकियां आना है वो रुक जाएंगी। तो नाज़रीन, समरी क्या है? टोटल मैं आपको बताता हूँ, वो ये है कि अगर आपको हिचकियां लगी हैं, वो किन वजूहात से हो सकती हैं, वो मैंने आपको बताया है कि बहुत जल्दी जल्दी खाना, आपने स्पाइसी फूड खा लिया है, कोई परेशानी है, कोई टेंशन है, कोई बबल खा रहे हैं, कोई स्मोकिंग कर रहे हैं, या अचानक मौसम तब्दील हुआ है, तो इसकी वजह से होती है। और आपने करना क्या है? अदरक के पानी में आपने क्या करना है? गुड़ मिक्स करके गोलियां बना के रख लेनी है। और जब भी कभी आपको कोई इस तरह का प्रॉब्लम आता है, तो आपने ये करना, 1 से 2 गोलियां खाएंगे तो आप फील करेंगे कि चुटकियों में आपकी जो हिचकियां हैं वो रुक जाएंगी। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपके लिए फायदेमंद रहा होगा। किसी किस्म का कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अपने होस्ट समर कुंदल को इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।